मेहमान नवाजी होनी चाहिए आजमाइश आ जाए तो उस पर साबित क़दम रहना चाहिए और जब भी दुआ करें यह दुआ करनी चाहिए यह भी सुन्नत इब्राहिमी है कि रब्बी हबली क्या बारी तला मुझे नेक और साल अता फरमा हमेशा ये दुआ करते रहना चाहिए और ये भी हमारे लिए एक मिसाल है कि यह नहीं देखना चाहिए कि मैं अब बूढ़ा हो गया हूँ या मेरे पास कुछ नहीं है मेरे पास ताकत नहीं है डॉक्टरों ने कह दिया कि तू बाप नहीं बन सकता सब कुछ पीछे रख दे दुआ तकदीर बदल देती है तो ये मशीनरी चीज़ें क्या है ये रिपोर्टें क्या हैं जिनको देख मायूस होकर बैठ जाते हो इस दर पर आके दुआ करो और रब से मांगो कि रबी हबली मिनसाल रब तलाता फरमाएगा यकीन कामिल हो पुख्ता ईमान होना चाहिए और रब तला की बारगाह में आकर साबित कदम हो के दुआ मांगते रहे इन शहजीज रब तला दुआ कबूल फरमाएगा मेहमान नवाजी के लिए दस्तर खान बड़े होने चाहिए और आका करीब यही सलात सलाम ने नापसंद फरमाया है ऐसी चीज को कि जो दावत की जाए अमीरों को तो बुलाया जाए और गरीबों को ना बुलाया जाए हम अगर दावत कर भी लेना तो हम गरीबों को नहीं बुलाते हम अमीरों को बुलाते गए गरीब को नहीं बुलाएंगे दावत करें मेहमान नवाजी करें दस्तर खान लगाएँ वसी करते जाएं, और सब के लिए के जो भी आएगा जैसा भी होगा यहाँ पर बैठ के खाएगा हमारा नहीं है ये रब तला का दिया हुआ है और वो अपने नसीब का अपने हिस्से का खा के जाएगा इसी तरह हजरत सैदना इब्राहीम अल की सलात वसलम मेहमान नवाज बड़े मशहूर थे आपके पास एक बंदा दस्तर खान पर बैठा और आपकी ये ये एक आपकी बड़ी ही प्यारी आदत मुबारक थी कि आपने कभी भी अकेले खाना नहीं खाया था जब भी खाना खाने लगते ना तो ढूंढते थे कि कोई मेहमान मिल जाए जिसको मैं ले के आऊँ और एक साथ बैठ के खाना खाए कभी अकेले खाना नहीं खाया था और हम क्या करते हैं खाना खा लिया बचा हुआ फ्रिज में रख दिया खाना खा लिया अब जब कुर्बानी आने लगी है यह भी हालत देखने वाली होती है कुर्बानी पे जो हमने जानवर झिबा किया अच्छा अच्छा गोश्त साइड पे कर लिया बाकी प्लेटें भर भर के ना ये एक रिवाज होता है ये है, ये ये शहरीों की सुन्नत बन गई जैसे कि एक प्लेट यहाँ से जा रही है एक वहाँ से आ रही है मतलब जिसने पहले कुर्बानी की हुई है उसी के घर भेजेंगे वो वापसी उसमें गोश्त रख के भेज देगा कुर्बानी ये तो नहीं थी हज़रत इब्राहीम सलात वाम की सुन्नतों के ये पहलू भी तो देखे ना कि आपने कुर्बानी कैसी फरमाई आपने मेहमान नवाजी कैसे की और आपने आजमाइश में कैसे साबित कदमी के साथ अपने इम्तिहानों को पार किया बस हमारे जहन में एक ही बात रह गई कि क़ुरबानी का जानवर लेना है डेढ़ दो हफ्ते पहले और उसको पूरे शहर में चक्कर लगवाने हैं कि हम भी कुर्बानी कर रहे हैं ये कुर्बानी नहीं है या हम भी कुर्बानी कर रहे हैं कुर्बानी वाले दिन जो है गोश्त उनके घर जाएगा जिनके घर से वापस आएगा और फिर मुहर्रम में फ़ोन करके पूछ रहे होते हैं और यह भी मसला काफ़ी लोगों के जहन में आता तारी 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 है कि जी मुहर्रम के महीने में गोश्त खा सकते हैं मुहर्रम का महीना है इसमें गोश्त खाना जायज़ है कि ना जायज़ है मैं तो पूरा साल खाएँ रबी अव्वल में खाएँ मुहर्रम में खाएँ सफ़र में खाएँ रम़ानमबारक तक खाएँ अगली दस जिल हज़ा तक खाएँ जाय जगह लेकिन कुर्बानी का मकसद ये नहीं है कुर्बानी साहिब निसब भी करता है ना जो पहले भी हर हफ़्ते दो तीन दफ़ा अपने घर में यकीन माने गोश्त का सालन बना ही लेता होगा ये क़ुरबानी उन लोगों के लिए करवाई गई थी कि जिनको मैसर नहीं होता कि वो गोश्त खा सके, वो दीन के तालब इलम जो सारा साल दाल खा खा के गुज़ारा करते गए ये उनके लिए थी कुर्बानी तो वो अच्छी है कि जो सारी की सारी रफ्तार के रास्ते में तकसीम कर दी जाए कुछ भी ना रखें अपने पास जायज़ है कि आप एक हिस्सा अपने पास रखें एक रिश्तेदारों में तकसीम करें और एक गुरबाव में तकसीम करें और ये भी जायज़ है कि आप सारी की सारी अपने पास रख लें ये भी जायज़ है कि आप कुर्बानी का गोश्त सारा साल खाएं लेकिन मना किसी ने यह भी नहीं किया कि आप सारे की सारी कुर्बानी गरीबों में तकसीम करें यह भी जायज़ है बल्कि ये अहसन कुर्बानी का है कि सारा का सारा जो है आप गरीबों में तकसीम कर दें कि ये गरीब जिन्होंने सारा साल गोश्त का एक टुकड़ा नहीं देखा आज वो खाएँ हम तो खाते ही रहते हैं